સુરત જિલ્લાના તાલુકાના ગ્રામ પંચાયતના મંત્રી કનુભાઈ વાળાને રૂપિયા ચાલીસ હજારની લાંચ લેતા એસીપીએ ઝડપી પાડ્યા છે એક નાગરિકે ભાડે રાખેલી મિલકતના ગ્રાઉન્ડ ફ્લોરનો વેરા બિલમાં ઉલ્લેખ ના હોવાથી તેમણે તલાતીનો સંપર્ક કર્યો હતો તો તલાતીએ ચાલીસ હજાર રૂપિયાની લાંચ માંગી હતી માહિતી મુજબ એક વ્યક્તિને ભાડેથી રાખેલી મિલકતના ગ્રાઉન્ડ ફ્લોરનો વેરા બિલમાં ઉલ્લેખ ન થતો હોય અને જીએસટી નંબર તથા વીજ કનેક્શન મેળવવા માટે વેરા બિલની જરૂરિયાત હતી આ માટે એ વ્યક્તિએ કામરેજ તાલુકાના માકણા વલથાણ ગ્રામ પંચાયતના તલાટી કમ મંત્રી ભરતભાઈ વાળાનો સંપર્ક કર્યો હતો તલાતીકમ મંત્રીએ તમારે વેરા બિલમાં ઉલ્લેખ કરવો હોય તો રૂપિયા ચાલીસ હજાર આપવા પડશે તો તમારું કામ થઈ જશે મિલકતના વેરાબિલમાં સુધારો કરી આપવાના આવેશ પેતે ચાલીસ હજારની લાંચની માંગણી કરી હતી જોકે આ મામલે એસીબીમાં ફરિયાદ થતાં એસીબીએ છટકું ગોઠવ્યું હતું અને તલાટી મંત્રી ભરતભાઈ વાળાને વલથાણ ગ્રામ પંચાયતની કચેરી ખાતેથી લાંચ લેતા ઝડપી પાડ્યો હતો આ મામલે એસીબીએ તલાટી કમ મંત્રીની ધરપકડ કરી વધુ તપાસ હાથ ધરી છે એક જાગૃત નાગરિકને अपनी किराए पर ली हुई मिलकत में ग्राउंड फ्लोर का उसमें मेंशन नहीं किया था जिसकी वजह से उन्होंने मांडड़ा वलथण पंचायत तलाटी कम मंत्री का संपर्क किया था जिस काम के लिए तलाटी कम मंत्री ने इस कंप्लेनर के पास से रुपए चालीस हजार की डिमांड की थी जो पैसे कंप्लेनर नहीं देना चाहता था जिसकी वजह से कंप्लेनर ने सूरत ग्रामीण ए पुलिस स्टेशन का संपर्क किया और उस आधार पर पुलिस इंस्पेक्टर एस डी धोबी ने एक ट्रैप का आयोजन किया था और जिस ट्रैप में ये आरोपी भरत कनुभा का मंत्री नाओ अपनी ऑफिस में रुपए चालीस हजार की लाच लेते हुए पकड़े गए हैं आगे की इन्वेस्टिगेशन नवसारी पुलिस इंस्पेक्टर ना एसीबी पुलिस स्टेशन ना ला रहे हैं सारे आरोपी को पकड़ने के लिए कैसा जाल बिछा आरोपी को पकड़ने के लिए एसीबी का जो सिस्टम है उस हिसाब से कंप्लेनर है वो आरोपी के पास जाता है उसके साथ बातचीत करता है और वो हेतुलक्ष्य बातचीत होती है और उसके बाद कंप्लेनर की डिमांड आरोपी की डिमांड होती है कंप्लेनर के पास से और वो पैसा जब एक्यूज लेता है और एक इशारा करता है या तो कोई इंडिकेशन आ, टैपिंग टीम को दिया जाता है और उस आधार पर उसको जगह पर पकड़ा जाता है जो आरोपी है इसने किस तरह की जो है बातचीत की थी और पैसा कहाँ लेने का इसमें आ, जो एरिया है वो नकी वो डिपेंड रहता है कंप्लेनर एक्यूज अपने हिसाब से पैसा लेता है अपने हिसाब से वो पैसा डिमांड करता है कि आप यहाँ पे आ जाओ ये जो केस है उसमें उन्होंने अपने ऑफिस में ही कंप्लेनर को बुलाया था और वहीं पर उन्होंने पैसा लिया और वहीं पर पकड़ा गया नहीं अभी इन्वेस्टिगेशन चल रहा है तो ये अभी इन्वेस्टिगेशन के अंदर निकलेगा की और कहाँ से उसने पैसे लिए और किसी के पास से उसने पैसे की डिमांड की थी या नहीं की थी किसी संपत्ति को लेकर जाँच या कुछ हो हाँ हो सकती है इसमें इन्वेस्टिगेशन के दौरान अगर ऐसा कुछ सामने आता है कि भाई उसके पास और भी इतनी सारी प्रॉपर्टीज या और कुछ दिखने मिलता है या ऐसा कुछ संदेह मिलता है उसके घर पे जो जर्ती होती है उससे तो ज़्यादा लगता है कि भाई उसके खिलाफ एक मिलकत की भी इंक्वायरी होनी चाहिए तो ये इंक्वायरी कर सकते हैं